आप देख रहे हैं आपकी खबरें न्यूज। इस वक्त की बड़ी खबर फतेहपुर से आ रही है, जहां राष्ट्रीय पक्षी मोर को मृतावस्था में गांव के बाहर पाया गया। पूरा मामला किशनपुर थाना क्षेत्र के चन्नापुर मजरे गाजीपुर का बताया जा रहा है। गांव के बाहर टहल रहे राष्ट्रीय पक्षी मोर की निर्मम हत्या। बताया जा रहा है कि झुंड में टहल रहे मोर को गांव के ही एक शातिर ने लाठी डंडों से पीटकर जख्मी कर दिया, जिससे पक्षी की मौके पर मौत हो गई। वायरल वीडियो में साफ जाहिर हो रहा है कि मौके मृतावस्था में मोर पड़ा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, स्थानीय पुलिस भी मौके पर पहुंची, फिर भी आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार क्यों नहीं किया। ब्यूरो रिपोर्ट, आपकी खबरें न्यूज फतेहपुर।